दोस्तों, ये लड़का तरबूज को थोड़ा कट करके कढ़ाई के बर्तन में उबले हुए तेल में डालता है, साथ ही मकई को भी डालकर एक छोलनी से चलाता है। तो पूरे मकई इस प्रकार से तरबूज के जैसा ऐसा कैसे हो सकता है? इसे जांच करने के लिए लड़का पापा के पैसे चुराकर बाजार से कढ़ाई ले आता है और तरबूज को छोटे छोटे टुकड़े कर चूल्हे के पास चला जाता है। तो सबसे पहले लकड़ी में लगे हुए पॉलिथीन को चूल्हे के अंदर डालता है। फिर उसके बाद कढ़ाई रखकर उसमें रिफाइंड तेल को डालकर लाइटर की मदद से चूल्हा जलाता है। तेल उबलने पर तरबूज के टुकड़े को डालकर कुछ समय बाद मकई को डालकर एक छोलनी की मदद से कुछ देर तक चलाता है। तो क्या दोस्तों पूरा मकई तरबूज के रंग जैसा हो जाएगा या नहीं, उसे देखना बिल्कुल मिस मत करना। और उसे देखने से पहले बेटे, मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को देखकर एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। लास्ट में कुछ समय बाद देख सकते हैं दोस्तों, सच में पूरा मकई तरबूज के रंग में बदल गया।